ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸੰਗਤ ਜੀ, ਅੱਜ ਕਾ ਹਮਾਰਾ ਸੈਸ਼ਨ ਪੌੜੀ 19 ਕਾ ਹੈ, ਅਸੰਖ ਨਾਵ ਅਸੰਖ ਥਾਵ ਵਾਲੀ ਪੌੜੀ। ਸੋ ਪਹਿਲੀ ਪੰਕਤੀ ਹੈ, ਅਸੰਖ ਨਾਵ ਅਸੰਖ ਥਾਵ। ਵੈਸੇ ਤੋ ਸਿੰਪਲੀ ਹਮਕੋ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਵਵਾ ਲਿਖਾ ਹੁਆ ਹੈ, ਬਟ ਬਹੁਤ ਰੇਅਰ ਕੇਸ ਹੀ ਹੋਤਾ ਹੈ, ਬਟ ਕਾਫੀਓ ਕੀ ਮਿਸਟੇਕ ਹੋਤੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਨਾਵ ਕੀ ਜਗ੍ਹਾ ਨਾਵ ਕਰ ਦੇਤੇ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਵੋ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ। ਸੋ ਦੇਖੋ ਲੈ ਕੇ ਅਸੰਖ ਨਾਵ ਅਸੰਖ ਥਾਵ, ਹੈ ਨਾ। ਨਾਵ ਨਹੀਂ, ਨਾਵ, ਵੋ ਕੀ ਸਾਊਂਡ ਪ੍ਰੋਪਰ ਆਣੀ ਚਾਹੀਏ। ਅਸੰਖ ਨਾਵ ਅਸੰਖ ਥਾਵ, ਔਰ ਜੋ ਨਾਵ ਹੈ ਉਸਕੋ ਸੋਫਟਲੀ ਹੀ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ, ਨਾਵ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਉਸਕੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਰੱਬ ਨੇ ਨਾਵ ਕਰ ਦਿਆ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹ ਨਹਾਨੇ ਵਾਲਾ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਠੀਕ ਹੈ। ਸੋ ਅਸੰਖ ਨਾਵ ਅਸੰਖ ਥਾਵ, ਸਿਮਿਲਰਲੀ ਥਾਵ ਕੇ ਲਈ ਵੀ। ਨੈਕਸਟ, ਅਗਮ ਅਗਮ ਅਸੰਖ ਲੋਵ। ਯਹਾਂ ਪੇ ਜੋ ਲੋਅ ਅਕਸ਼ਰ ਹੈ ਉਸਮੇ ਮੇਕ ਸ਼ੋਰ ਕਿ ਹਮ ਐਡੇ ਕੀ ਸਾਊਂਡ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਲੋਅ ਲੋਅ ਲੋ ਪੇ ਖਤਮ ਨਹੀਂ ਕਰ ਦੇਣਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅਗਰ ਹਮਨੇ ਲੋ ਪੇ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿਆ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹ ਸਿੰਪਲੀ ਲੱਲੇ ਮੇ ਓੜੇ ਕੀ ਸਾਊਂਡ ਆ ਜਾਏਗੀ, ਵੋ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ। ਸੋ ਅਗਮ ਅਗਮ ਅਸੰਖ ਲੋਅ। ਔਰ ਅਗਮ ਵੀ ਹੈ, ਕਾਫੀ ਅਗਮ ਹੋ ਜਾਤਾ ਹੈ। ਸੋ ਮੇਕ ਸ਼ੋਰ ਕਿ ਜੋ ਹਮਾਰਾ ਟਿੱਪੀ ਹੈ ਗੱਗੇ ਉੱਪਰ ਉਸਕੀ ਸਾਊਂਡ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। ਅਗਮ ਅਗਮ, ਠੀਕ ਹੈ, ਅਗਮ ਨਹੀਂ ਅਗਮ। ਅਗਮ ਅਗਮ ਅਸੰਖ ਲੋ, ਜੈਸੇ ਅਸੰਖ ਕੀ ਸਾਊਂਡ ਹੈ ਨਾ ਵੈਸੇ ਅਗਮ ਕੀ ਸਾਊਂਡ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪ ਦੇਖੋ ਕਿ ਕੰਸਟਰਕਸ਼ਨ ਆਲਮੋਸਟ ਸੇਮ ਹੈ ਅਕਸ਼ਰੋਂ ਕੀ। ਸਾਹਮਣੇ ਵਾਲਾ ਅਕਸ਼ਰ ਇੱਧਰ ਮੁਕਤਾ ਹੈ, ਇੱਧਰ ਵੀ ਮੁਕਤਾ ਹੈ, ਇਹ ਵੀ ਮੁਕਤਾ ਹੈ ਪਰ ਉਸਕੇ ਉੱਪਰ ਟਿੱਪੀ ਹੈ, ਇਹ ਵੀ ਮੁਕਤਾ ਹੈ ਉਸਕੇ ਉੱਪਰ ਟਿੱਪੀ ਹੈ, ਇਹ ਵੀ ਮੁਕਤਾ ਇਹ ਵੀ ਮੁਕਤਾ। ਸੋ ਉਨਕੀ ਕੰਸਟਰਕਸ਼ਨ ਵੀ ਸੇਮ ਹੈ ਤਾਂ ਆਵਾਜ਼ ਵੀ ਸੇਮ ਹੈ। ਸੋ ਅਸੰਖ ਅਗਮ ਅਸੰਖ ਅਗਮ। ਠੀਕ ਹੈ। ਨੈਕਸਟ, ਅਸੰਖ ਕਹ ਹੈ ਸਿਰ ਭਾਰ ਹੋਏ। ਕਹ ਹੈ ਅਕਸ਼ਰ ਆ ਗਿਆ, ਇਹ ਹਮਨੇ ਪਹਿਲੀ ਵੀ ਕਾਫੀ ਵਾਰ ਦੇਖ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਹਾਹੇ ਸੇ ਹਾਰੀ ਆ ਗਿਆ ਔਰ ਉਸਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਵਾਲਾ ਅਕਸ਼ਰ ਮੁਕਤਾ ਹੈ। ਸੋ ਕਿਆ ਹੋਗਾ ਕਿ ਦੋਨੋ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸੂਖਮ ਦੁਲਾਵਾ ਲੰਘ ਜਾਏਗੀ, ਦੋਨੋ ਹਾਹੇ ਕੇ ਉੱਪਰ। ਸੋ ਕਹ ਹੈ ਕਹ ਹੈ, ਬਟ ਮੇਕ ਸ਼ੋਰ ਕਿ ਕੱਕੇ ਕੇ ਉੱਪਰ ਹਮਾਰੀ ਦੁਲਾਵਾ ਨਾ ਲੱਗ ਜਾਏ। ਠੀਕ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਐਸੇ ਨਾ ਹੋ ਜਾਏ ਕਿ ਕਹ ਹੈ ਨਾ ਹੋ ਜਾਏ, ਕਹ ਹੈ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ। ਕ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਮੁਕਤਾ ਹੈ ਤੋ ਕੱਕੇ ਕੀ ਸਾਊਂਡ ਕ ਹੀ ਰਹੇਗੀ। ਸੋ ਕਹ ਹੈ, ਨਾਟ ਕਹ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਸੋ ਅਸੰਖ ਕਹ ਹੈ ਸਿਰ ਭਾਰ ਹੋਏ, ਔਰ ਹੋਏ ਤੋ ਹਮਕੋ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ, ਹੋ ਲੰਬਾ ਈੜੀ ਸਿਹਾਰੀ ਇਹ ਛੋਟਾ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਫਿਰ ਕਿਆ ਹੋਗਾ ਕਿ ਫਿਰ ਹੋਏ ਕਰ ਦਿਆ ਤਾਂ ਹਮਨੇ ਫਿਰ ਉਸਕੇ ਉੱਪਰ ਲਾਂ ਲੱਗ ਜਾਏਗੀ, ਜੋ ਕਿ ਇਨਕਰੈਕਟ ਹੈ। ਸੋ ਅਸੰਖ ਕਹ ਹੈ ਸਿਰ ਭਾਰ ਹੋਏ। ਅਖਰੀ ਨਾਮ ਅਖਰੀ ਸਾਲਾਹ। ਅਖਰੀ ਅਕਸ਼ਰ ਜੋ ਹੈ ਅਭੀ ਕਾਫੀ ਆਗੇ ਜਾ ਕੇ ਤਿੰਨ ਚਾਰ ਪੰਕਤੀਆਂ ਹੈ ਉਸਮੇ ਅਖਰੀ ਅਕਸ਼ਰ ਆਏਗਾ। ਸੋ ਇਸ ਪੇ ਹਮਨੇ ਧਿਆਨ ਦੇਣਾ ਹੈ ਕਿ ਹਮਨੇ ਇਸਕੇ ਉੱਪਰ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਦੇਣਾ ਹੈ। ਸੋ ਅਖਰੀ ਆਪ ਅਜ਼ਿਊਮ ਕਰ ਲਓ ਕਿ ਐੜੇ ਕੇ ਉੱਪਰ ਅੱਧਕ ਹੈ। ਸੋ ਅਖਰੀ, ਸੋ ਅਖਰੀ ਨਾਮ ਅਖਰੀ ਸਾਲਾਹ। ਔਰ ਸਾਲਾਹ ਅਕਸ਼ਰ ਜੋ ਹੈ ਆਹੇ ਕੇ ਸਾਥ ਹੈ, ਤੋ ਸਲਾਹ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਨਾ ਹੀ ਸਲਾਹਾ ਕਰਨਾ, ਇਨਮੇ ਸੇ ਇਹ ਦੋਨੋਂ ਗਲਤ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਅਗਰ ਆਪਣੇ ਐਸੇ ਕਰ ਲਿਆ। ਸੋ ਸਾਲਾਹ, ਸੱਸਾ ਔਰ ਲੱਲਾ ਦੋਨੋਂ ਲੰਬੇ ਜਾਏਗੇ, ਸਾਲਾਹ ਦੈਨ ਹਾਹਾ ਛੋਟਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੁਕਤ ਹੈ। ਸੋ ਅਖਰੀ ਨਾਮ ਅਖਰੀ ਸਾਲਾਹ। ਨੈਕਸਟ, ਅਖਰੀ ਗਿਆਨ ਗੀਤ ਗੁਣ ਗਾਹ। ਅਭੀ ਯਹਾਂ ਪੇ ਥੋੜਾ ਸਾ ਧਿਆਨ ਦੇਣਾ ਸੰਗਤ ਜੀ ਵਿਸ਼ਰਾਮ ਕਾ, ਕਈ ਕਈ ਪੇ ਐਸੇ ਵਿਸ਼ਰਾਮ ਹੈ ਜੈਸੇ ਅਖਰੀ ਨਾਮ ਕੇ ਬਾਅਦ ਵਿਸ਼ਰਾਮ ਹੈ ਨਾ, ਅਖਰੀ ਨਾਮ ਅਖਰੀ ਸਾਲਾਹ। ਅਭੀ ਯਹਾਂ ਪੇ ਵਿਸ਼ਰਾਮ ਜੋ ਹੈ ਅਖਰੀ ਕੇ ਉੱਪਰ ਹੀ ਵਿਸ਼ਰਾਮ ਹੈ। ਸੋ ਅਖਰੀ ਗਿਆਨ ਗੀਤ ਗੁਣ ਗਾਹ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ। ਸੋ ਇਸਕਾ ਹੈ ਅਖਰੀ ਗਿਆਨ ਗੀਤ ਗੁਣ ਗਾਹ, ਤੋ ਅਖਰੀ ਕੇ ਉੱਪਰ ਵਿਸ਼ਰਾਮ ਹੈ ਯਹਾਂ ਪੇ। ਗੀਤ ਗੁਣ ਗਾਹ, ਜੋ ਗਾਹ ਅਕਸ਼ਰ ਆ ਗਏ ਉਸਮੇ ਵੀ ਹਾਹੇ ਕੀ ਸਾਊਂਡ ਆਣੀ ਚਾਹੀਏ, ਗਾਹ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਛੋੜਦੇ ਰੱਬ ਨੇ, ਉਹ ਗਲਤ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਸੋ ਗਾਹ, ਅਖਰੀ ਗਿਆਨ ਗੀਤ ਗੁਣ ਗਾਹ। ਨੈਕਸਟ, ਅਖਰੀ ਲਿਖਣ ਬੋਲਣ ਬਾਣ। ਅਖਰੀ ਕੇ ਉੱਪਰ ਅਗੇਨ ਇੱਧਰ ਵੀ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਦੇਣਾ, ਔਰ ਜੋ ਲਿਖਣ ਅਕਸ਼ਰ ਹੈ ਉਹ ਹਮਨੇ ਸੋਫਟਲੀ ਹੀ ਪੜ੍ਹਨਾ, ਲਿਖਣ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਲਿਖਣ ਹੀ ਰੱਖਣਾ, ਸਿੰਪਲੀ ਪਲੇਨ। ਸੋ ਅਖਰੀ ਲਿਖਣ ਬੋਲਣ ਬਾਣ, ਬੋਲਣ ਬਾਣ ਤੋਂ ਨੋਰਮਲ ਹੀ ਹੈ, ਬਟ ਜਸਟ ਮੇਕ ਸ਼ੋਰ ਕਿ ਜੋ ਅਣਾਣਾ ਹੈ ਉਹ ਅਣਾਣੇ ਕੀ ਸਾਊਂਡ ਹੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਨੰਨਾ ਨਾ ਹੋ ਜਾਏ ਕਈ।
सो अखरी लिखण बोलण बाण, अखरा सिर। अभी यहाँ पे देखो सिर के ऊपर विश्राम आ गया है ना, सो पिछली जो दो पंक्ति थी वहां पे अखरी के ऊपर विश्राम लग जा रहा था यहाँ पे और यहाँ पे, बट आगे जाके अभी फिर एक पंक्ति आ गई जहाँ पे कि अखरी सिर के बाद ऐसे विश्राम है, तो ये ध्यान हमको रखना जरूरी है। अखरा सिर संजोग वखाण, अखरा के ऊपर अगेन प्रेशर देना है और यहाँ पे कुछ और खास अक्षर है नहीं ध्यान देने वाले। सो सिर संजोग वखाण, अखरा सिर संजोग वखाण, जिन एह लिखे तिस सिर नाहे। एह करना है, एह नहीं करना, सेम चीज, ए लंबा हे छोटा। सो जिन एह लिखे, और जो लिखे अक्षर है उसको अगेन जैसे हमने अखरी लिखण में देखा था लिखण सॉफ्टली पढ़ना था, सेम चीज इधर भी जो ये अभी लिखे अक्षर है इसको भी हमने सॉफ्टली ही पढ़ना है। सो जिन एह लिखे तिस सिर नाहे, यहाँ पे ध्यान देना है जो ये जो अक्षर है तिस और सिर, इसके अगेन तिस सस्से में खत्म हो रहा है और सिर सस्से से स्टार्ट हो रहा है, तो इनको ज्वाइन नहीं करना हमने, ठीक है। सो तिस सिर नहीं करना, तिस सिर कर देते हैं काफी क्योंकि जुड़ जाते हैं सस्से, बट मेक श्योर कि दोनों की आवाज प्रॉपर आ रही है, दोनों सस्से प्रॉपरली सुन रहे हैं। तिस सिर ना है, तिस सिर नहीं करना, तिस सिर, एंड देन ना है, सेम रूल, ना है नन्ना लंबा, आहे से आरी छोटा। तो जिन एह लिखे तिस सिर नाहे, जिव फुर माए तिव तिव पाहे, जिव फुर माए। सो इधर हमने फफा नहीं करना, हमने फफे की साउंड देनी है, तो आपके जो होंठ है दोनों वो टच होने जरूरी है जब आप फुर माए कहोगे। अगर आपके होंठ टच नहीं हो रहे देन इट मीन्स कि आप फिर ये वाली साउंड निकाल रहे हो जिसमें फफे के पैर में बिंदी है, जो कि गलत है। सो हमने कहना है फुरमाए, फुरमाए, नॉट फुरमाए। और तिव तिव अक्षर को हमने मेक श्योर कि हम अलग अलग पढ़ रहे हैं, तिव तिव नहीं करना, तिव तिव प्रॉपर ठहराव देके। सो जिव फुरमाए तिव तिव पाहे, और पाहे में अगेन पप्पा लंबा और हाहे से आरी है छोटा। अगेन जिव फुरमाए तिव तिव पाहे, जेता कीता तेता नाओ। यहां पे सारे सिंपल ही है, ज्यादा नोट करने वाली बात नहीं है। जेता कीता तेता नाओ, बस नाओ वाला अक्षर है जो कि हमने पहले भी काफी बार देखा है, नन्ना लंबा और ओ छोटा। नाओ नहीं करना, नहीं तो फिर वो साउंड ये आ जाएगी जो कि गलत है। सो नाओ, जेता कीता तेता नाओ, वण नावे ना ही को थाओ। नावे अगेन सॉफ्टली ही पढ़ना है, नावे नहीं करना इसको। सो वण नावे, क्योंकि जहां जहां पे नाम वाला नाव आता है ना वहां पे आप ऑटोमेटिकली समझ लो कि उधर सॉफ्टली ही पढ़ना है। जहां सिर्फ नहाने की बात आती है, तीर्थ में स्नान करने की बात आती है ऐसे, तो वहां पे हम फिर प्रेशर देते हैं। सो तीर्थ नावा, जे तिस पावा विण पाणे के नाए करी, वहां पे हम नाए कह देते हैं। बट ये सब नाम की बात जहां पे भी होती है, ये नाम की बात, हाँ ये नाम जपने की बात, तो उधर हम सॉफ्टली ही पढ़ेंगे। और यहाँ पे भी वही है, विण नावे ना ही को थाव, नाम के बिना किसी को कोई थाव नहीं है, तो इधर नाम की बात हो रही है तो ये भी इधर नाम सॉफ्टली ही पढ़ेंगे। वण ना वै ना ही को थाओ, और ना ही को भी अकेला अकेला पढ़ना है, क्योंकि ये मोस्टली क्या होता है कि जो सिंगल वाले अक्षर है ना मोस्टली जुड़ जाते हैं या आगे वाले के साथ या पीछे वाले के साथ। सो मोस्टली क्या होता है कि ना ही को हो जाता है, तो ना ही को जोड़ना नहीं। सो ना ही को थाओ, प्रॉपर ना ही को थाओ, और थाओ का तो हमने पता ही है, था लंबा ओ छोटा। सो इन टोटल वण ना वै ना ही को थाओ, कुदरत कवण कहा विचार,
विचार का वव्वा लंबा, और हमने पहले आई गेस 3 पौड़ियां कर ली ये वाली, इससे पहले कुदरत का वर्ण कहा विचार वाली मैंने मिस कर दिया था। ये गलतियां भी काफी जने करते हैं जो मुझे लास्ट पौड़ी में याद आ गई अचानक। तो जो कवण अक्षर है ना काफी जने कौन कर देते हैं उसको, तो कुदरत कौन कहा विचार ना मोस्टली, तो ध्यान देना है कौन नहीं करना, कवण है वव्वे के साथ है तो वव्वे के साउंड ही आने चाहिए। सो ऐसे नहीं कहना कि कुदरत कौन कहा विचार, शुड बी कुदरत कवण कहा विचार। नेक्स्ट वार्या न जावा एक बार, अगेन न पढ़ना है, वार्या न जावा, और न जावा जो है वो अलग अलग ही पढ़ने हैं, न जावा, और जावा के अक्षर पर बिंदी नहीं लगानी, जावा नहीं करना और वार करना है, नॉट बार। ये तो अगेन रिपीट है बट स्टिल। सो वार्या न जावा एक बार, जो तुद भावै साई भली कार, जो लंबा जाएगा, जो तुद भावै, और जो तुद अक्षर है उसको भी थोड़ा प्रेशर देना क्योंकि तद्दे की साउंड हमने निकालनी है। सो जो तुद भावै साई भली कार, साई, हाँ जी साई पढ़ना है नॉट साई, बिंदिया नहीं लगानी ना सस्से के ऊपर ना ईडी के ऊपर, जो तुद भावै साई भली कार, तू सदा सलामत निरंकार, इसमें सिर्फ एक ही पॉइंट है, तू, तू नहीं करना, ऊपर टिप्पी नहीं लगानी, सो नाक से साउंड नहीं आनी चाहिए, तू सदा सलामत निरंकार। हाँ जी संगत जी, किसी के कोई डाउट आज की पौड़ी में या इन जनरल कुछ भी है तो आप पूछ सकते हो जी अभी। हाँ जी गुरवीर सिंह जी। हाँ जी वीर जी, वो नितनेम में चेक तेरी पंक्ति आती है तीर सात क्रम धारा, वो जरा मतलब अक्षर सात वो संस्कार करना बहुत प्रॉब्लम बोल केड़ा जी, तीर 77 ग्रंथ सुधा। हाँ जी अच्छा, संबत 17 सहस प्रणीज। हाँ जी वीर जी, इन्होंने जिदा जरा मतलब सिखी टू मैक्स वाले ने तत्ते तुत्ते अदक नहीं पाई पर टकसाली गुटके ते मैनूं लगदा पाई होई है तीर सत द्रव इदां कुछ। हाँ जी उहदे उहदे विच तत्ते नूं औंकड़ भी नहीं हैगी मेरे ख्याल नाल टकसाली विच, सो आपां टकसाल वाला ही प्रैफर करना है। सो ती सतद्रव ग्रंथ सुधारा किदां स्पेल करना है, अक्षर सतद्रव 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 तत्ते पैर ही रहा है ना, सतद्रव एक होगा सतद्रव विद अद्दक, एक होगा सतद्रव, ये होगा विदाउट अद्दक। सो अद्दक दी साउंड आ गई उहदे विच, सो सतद्रव। फिर जी मैं थोड़ी जी प्रैक्टिस करा, तुसीं दस्सिओ जे मैं सही मतलब स्पेल करूंगा। हाँ जी ठीक है, तीर सतद्रव ग्रंथ सुधारा, फिर तो तीर सतद्रव ग्रंथ सुधारा, सतद्रव नहीं सतद सतद्रव, मतलब सुनो ऐदा ओ ना करो सत, फिर तो कहो एक बार तीर सतद्रव ग्रंथ सुधारा, सतद्रव नहीं सतद्रव, सतद्रव सनो खिचो ना ना ऐदा सतद्रव ना करो सतद्रव। ठीक है कोई नहीं वीर जी, प्रैक्टिस करांगे तानू मैं शायद मैसेज पूछूंगा भी। कोई ना, हां जी वॉइस नोट पा जाओ। हां जी वाहिगुरु का खालसा, वाहिगुरु का खालसा, वाहिगुरु का खालसा, ਫੁੱਲਾਂ ਚੁੱਕਾਂ ਦੀ ਖੇਮਾ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।